أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. فقال الله تبارك وتعالى: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. صدق الله العظيم. عزیز دوستو، پیارے ساتھیو، ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام، اللہ کا بہت بڑا احسان و فضل ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں دین کی بنیادی باتیں سننے کے لیے مسلسل جمع کرتے ہوئے آ رہا ہے. اب تک ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے الایمان باللہ کی پوری تفصیلی گفتگو سن لی، اور اس کے بعد ہم نے الایمان بالملائکہ، اور اس کے بعد الایمان بالکتب، ان تین ارکان کو ہم نے پایہ تکمیل تک پہنچا دیا. اور کل کی مجلس میں ہم نے الایمان بالرسل، رسولوں پر ایمان کی گفتگو کو شروع کیا تھا. تو اس لحاظ سے ہماری گفتگو کل کی مجلس میں بالکل درمیان میں ہم نے روک دیا تھا، کیونکہ وقت کا تقاضا تھا. آج ہم وہیں سے انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم جہاں اپنی بات رکی تھی وہاں سے شروع کریں، چند نکات رسولوں پر ایمان لانے کے تعلق سے لکھ دیجیے. رسولوں پر ایمان لانا ہے تو کیسے لانا ہے؟ پہلا نقطہ یہ ہے عزیز دوستو کہ رسول یا پھر انبیاء علیہم السلام، یہ ان سے بڑے گناہ سرزد نہیں ہوتے، یہ بڑے گناہ نہیں کرتے، یہ معصوم ہیں. معصوم کا مطلب یہ گناہوں سے پاک ہیں. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بڑے گناہ نہیں کرتے، تو اس کا معنی یہ نہیں کہ یہ چھوٹے مرضات ازواجک. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیسے ان چیزوں کو حرام قرار دے سکتے ہو جبکہ اللہ نے اسے حلال قرار دیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر گویا کہ ایک ڈانٹ پڑی تھی. تو ایسے جب بھی چھوٹی موٹی بشری تقاضے کی بنیاد پر غلطی ہو جائے تو فوراً نشاندہی ہو جاتی ہے. تو اس اعتبار سے ہم انبیاء علیہ السلام کو معصوم کہہ سکتے ہیں انشاءاللہ. تو یہ اس پر ہم ایمان لائیں. اور دوسری چیز، انبیاء علیہم السلام کی ہم انتہائی عزت کریں گے، بلکہ اللہ کے بعد اگر کسی کی عزت مومنین کے دل میں ہوتی ہے تو وہ ہے انبیاء علیہم السلام کی عزت. انبیاء جب ہم کہتے ہیں تو ان میں رسول بھی داخل ہیں. میں نے پہلے ہی یہ قاعدہ آپ کو پیش کر دیا تھا، بتا دیا تھا. تو جب بھی میں انبیاء کہوں گا تو اس میں یاد رکھ لیجیے عزیز دوستو، رسول بھی داخل ہے. تو انبیاء علیہم السلام کی ہم انتہائی عزت کریں گے، ان کے ساتھ بد سلوکی اور ان کے حق میں بڑ زبانی ہرگز نہیں کریں گے. یہ ہمارا ایمان ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے لوگوں میں سے جنہیں نبی بنایا ہے وہ لوگوں میں سب سے عمدہ لوگ ہیں، بہترین لوگ ہوتے ہیں، اخلاق کے اعتبار سے بھی، ان کی خلقت کے اعتبار سے بھی، گفتگو کے اعتبار سے بھی، ہر اعتبار سے وہ کامل مکمل ہوتے ہیں. تو اللہ انہیں چنتا ہے، تو اللہ کے چننے میں کمی ہو نہیں سکتی، خامی ہرگز ہو نہیں سکتی. تو اس اعتبار سے انبیاء علیہ السلام کی ہم انتہائی عزت کریں گے، ان کے ساتھ بدسلوکی نہیں کریں گے، بڑ زمانی نہیں کریں گے. جب بھی ان کا نام آئے علیہ السلام، ان کے حق میں ہم دعا پڑھیں گے. یہ ہے طریقہ امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. البتہ اس سے پہلی والی امتیں، انہوں نے اپنے نبیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، مذاق کیا. آج بھی ہم بائبل پڑھتے ہیں تو ہمیں ایسے واقعات سننے کو ملتے ہیں کہ جس میں سراپا انبیاء کی توہین ہوتی ہے، توہین نہیں بلکہ تذلیل ہوتی ہے. داؤد علیہ السلام کے تعلق سے انہوں نے کیا کچھ نہیں لکھا ہے، سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے کیا کچھ نہیں آتا ہے. تو انبیاء علیہ السلام کے ساتھ کھلواڑ، ٹھٹا مذاق، ان کی ذات پر کلام کرنا، یہ بنی اسرائیل کا طریقہ ہے. ہم لوگ ان کے بالکل برعکس، جتنے بھی نبی ہیں سب کی عزت کرتے ہیں اور سب کی ہم مدافعت کریں گے، جسٹیفائی کریں گے ہم، ہے نا، ہمیں ہم انہیں ڈیفینڈ کریں گے. جب بھی کوئی کسی بھی نبی پر کچھ بھی
बड़ज़बानी करना चाहता है तो हम फौरन रोकेंगे, कहेंगे कि देखिए नबी पर आप कलामत कीजिए, ये नबी वो हैं जिन्हें अल्लाह ने सातों आसमान के ऊपर उन्हें साफ़ सुथरा साबित कर दिया है, तो आप हरगिज़ आपको लिए इजाज़त नहीं है। तो अनबिया अलैहिस्सलाम को हम डिफेंड करेंगे, और आप जहाँ कहीं भी कुरान पढ़ लीजिए और अहादीस का मुताला कर लीजिए, आपको कहीं पर भी किसी भी नबी के ताल्लुक से तानो तशनी या फिर उनकी इज्जत को कम किया जैसा ऐसा कोई भी आप चीज़ नहीं पढ़ सकते। तो यह हमारी उम्मत मुस्लिमा की खूबी है कि हम अनबिया अलैहिस्सलाम की इंतहा इज्जत करते हैं। ये दूसरा नुक्ता आप लिख लीजिए। तीसरा नुक्ता, अनबिया अलैहिस्सलाम ये कभी भी अपने तौर से अल्लाह के दीन में कोई भी चीज़ पेश नहीं करते, अपने तौर से अल्लाह के दीन में कोई भी चीज़ नहीं डालते। वो जब भी अल्लाह की बात करते हैं तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से बात करते हैं। وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, वो अपने मर्जी से नहीं बोलते हैं ना भाई, वो अल्लाह की वही की बुनियाद पर बोलते हैं। तो अनबिया अपनी मर्जी से कोई चीज़ ऐड नहीं करते, अपनी मर्जी से कोई चीज़ हराम हलाल या अपनी मर्जी से कोई इबादत जायज़ करार देना, किसी को हराम करार देना, ये अनबिया अलैहिस्सलाम का तरीक़ा नहीं है, वो अपने तौर से कुछ करते नहीं है। ये बहुत ही अहम नुक्ता है। तो अनबिया अलैहिस्सलाम की शख्सियतों को आप दो हिस्सों में बांट सकते हैं, एक शख्सियत रसूल और नबी होने की और एक शख्सियत बशर होने की, इंसान होने की। तो अनबिया अलैहिस्सलाम ने हमेशा अपने पैरों को बता दिया कि देखो ये चीज़ जो मैं बता रहा हूँ ये मैं नबी होने की हैसियत से, रसूल होने की हैसियत से बता रहा हूँ, और ये जो चीज़ें हैं ये बशरी तकाजा है, मैं इंसान हूँ तो इंसान के भी तकाजे होते हैं और उस तकाजे के मुताबिक है। तो हमेशा अनबिया अलैहिस्सलाम ने इसमें खत्ते इम्तियाज़ खींच कर बता दिया कि भाई देखो ये चीज़ है, ये अल्लाह की तरफ से होता है, मैं बताऊँगा तो नाफरमानी नहीं करेंगे, और ये इसमें आपके लिए छूट है, इसमें आपके लिए छूट है, चाहे तो करें चाहे तो आप छोड़ सकते हैं। जैसे मैंने आपको दुरूस के शुरू में एक जगह एक वाक़ बताया था, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो वहाँ पर जो जिस किस्म की काश्तकारी होती थी खजूर के पेड़ों में और फूलों में, वो जो इजाफा करते थे, इसके ताल्लुक से मैंने गुफ्तगू कर ली। तो ये चंद पॉइंट्स थे अनबिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमको याद रखना है। वो मासूम है, उनसे कोई गलती सरजद नहीं होती, और उसके बाद वो अपने कौम के उमदा लोग होते हैं, और उसके बाद वो कोई अपनी मर्ज़ी से कोई चीज़ दाखिल नहीं करते, और नंबर चार हम उनकी इंतहाई इज़्ज़त करेंगे, हम उनकी इंतहा इज़्ज़त करेंगे। और जब बात इज़्ज़त की आ गई, ये भी जान लीजिए कि हम अनबिया अलैहिस्सलाम में ये जो दर्जे हैं, रसूलों में उलुल अज़्म रसूलों का और अनबिया में फिर रसूलों का दर्जा, ये जो दर्जा बंदी है ये दर्जा बंदी करेंगे, क्योंकि इसके लिए सबूत मौजूद है शरीयत में अल्लाह और अल्लाह के रसूल से। लेकिन ये हमारा काम नहीं बिल्कुल कि किसी भी एक नबी को ले लें और दूसरे नबी को ले लें, दोनों को कंपेयर करें, ये हम नहीं करेंगे। ला नुफर्रिकु बैन अहद मिन रुसुले, हम पढ़ते हैं ला नुफर्रिकु बैन अहद मिन रुसुले, अल्लाह के रसूलों में कोई फ़र्क नहीं करेंगे हम। और एक दूसरी जगह है तिल्क अर-रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बअद, रसूलों को हमने बुलंदियाँ दी हैं, बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है, ये अल्लाह ने दिया है। हमारा काम नहीं कि फ़लाँ फ़लाँ का मुकाबला कर कर फ़लाँ को बड़ा साबित करें, फ़लाँ को नीचा देखें, नहीं, हरगिज़ नहीं करेंगे हम। तो अनबिया अलैहिस्सलाम सब हमारे नज़र में बाइज़्ज़त बावक़ार हैं और सबकी दर्जा बुलंदी मानते हैं हम, लेकिन ये हमारा मशगला नहीं कि फ़लाँ फ़लाँ के दरमियान मुकारना और कंपैरिजन करते हुए बैठे, ये हमारा मशगला नहीं है। और ये भी अहम नुक्ता लिख लीजिए, किसी भी एक रसूल का इनकार पूरे रसूलों की जमात का इनकार है, किसी भी एक नबी का इनकार पूरे नबियों का इनकार है। किसी ने कहा कि भाई मानता हूँ अनबिया को लेकिन फ़लाँ को नहीं मानता, याद रख लीजिए इसने पूरे नबियों का इनकार किया है। किसी एक रसूल का इनकार पूरे रसूलों का इनकार, ये हमारे यहाँ बुनियादी चीज़ है ना। जैसे किसी भी किताब का इनकार पूरे किताबों का इनकार है, और किसी भी एक रसूल का इनकार पूरे रसूलों का इनकार है, किसी भी रसूल के साथ बदसुलूकी पूरे रसूलों के साथ बदसुलूकी है। तो ये है ना, ये सब क्या है, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अनबिया और रसूल आपस में भाई भाई होते हैं, तो है ना इनकी शरीयतें हो सकती है मुख्तलिफ हो लेकिन इनका मैसेज बुनियादी चीज़ इनके हैं एक ही है। तो ये चंद बातें थी रसूलों पर ईमान लाने की, इन्हें आप लिख कर रखिए, बहुत ही अहम है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। कल हम जिस बात पर अपनी गुफ्तगू रोके थे वो थे दाऊद अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम की बात गुफ्तगू हो रही थी। तो हमने बताया कि दाऊद अलैहिस्सलाम तालूत के बाद
इन्हें बादशाहत मिलती है। एक ये बैक वक्त बादशाह भी थे, रसूल भी थे, बादशाह भी थे, रसूल भी थे। अल्लाह ने इन्हें मुल्क और रिसालत दोनों नेमतों को इनके यहाँ जोड़ दिया है। ये बहुत कम ऐसे होता है। आमतौर पर रिसालत हो तो साथ क्या नहीं, यानी नबी हो तो साथ क्या है, बादशाह नहीं होते आमतौर पर, लेकिन कभी कभार अल्लाह ने दोनों को जोड़ दिया है। तो इसकी ज़बरदस्त मिसाल दाऊद अलैहिस्सलाम की, ये बादशाह थे, पूरा फलस्तीन इनके मातहत था, और इनके यहाँ आयन इंडस्ट्रीज हुआ करती थी। वो अलन्ना लहुल हदीद, हमने इनके लिए लोहे को आसान कर दिया था, नरम कर दिया था। माना ये कि लोहे के इस्तेमाल को इन्होंने आम किया, लोहे से ज़राह बनाते थे और लोहे से नेजे हथियार बनाते थे और दूसरी चीज़ें लोहे के ज़रिए से इनके यहाँ इसका प्रोडक्शन होता था और इसे लेकर सारी दुनिया को सप्लाई करते थे, जिससे फ़लस्तीन के अंदर इकोनॉमिक रेवोल्यूशन आया था, इकोनॉमिकल रेवोल्यूशन आया, जिससे बस्ती काफ़ी तरक्की कर गई और बनी इसराइल बहुत मालदार हो गए थे। तो दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना और सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़माना, ये दोनों के ज़माने यहूदियों के नज़र में, आज भी ज्यूश की नज़र में, ये इसे गोल्डन पीरियड मानते हैं। इसीलिए देखिए उनके उनका जो फ्लैग है, उनका झंडा है, उसमें बीच में आप एक स्टार देखेंगे, जिसे वो कहते हैं डेविड स्टार, जिसे कहते हैं डेविड, डेविड है ना, दाऊद अलैहिस्सलाम को डेविड कहते हैं। और आज उनका मकसद ये है कि वो जो दौर रहा दाऊद अलैहिस्सलाम का गोल्डन पीरियड, उसे वापस लेकर आए। और उसके बाद आप उनके झंडे में देखेंगे ऊपर से एक नीला पट्टा है और नीचे नीला पट्टा है, यानी ये दो नहरें हैं, नील और फुरात के दरमियान ये ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं। और वहां पर ये कहते हैं कि दाऊद की हुकूमत होगी, दाऊद जैसी हुकूमत होगी। ये इस इनकी मुकम्मल कोशिश है, और उनकी कोशिशों में से एक कोशिश ये भी है कि ये दोबारा मसीह दज्जाल, जिसे हम कहते हैं, उसके वो मुंतजर हैं, जिसे वो कहते हैं ग्रेटेस्ट प्रीस्ट, ग्रेटेस्ट क्राइस्ट, जिसके वो इंतज़ार में हैं। वो ये कहते हैं कि ये जब तक आएगा नहीं, हम पाक नहीं हो सकते, हम गंदे हैं, हमने इतना गुनाह किया कि हम गंदे हैं, नापाक हैं, हमको पाक करेगा ये क्राइस्ट आकर। और जब आएगा तो वो एक ऐसे बछड़े को ज़बह करेगा जो बिल्कुल लाल होगा, उस बछड़े को ज़बह करके उसे जलाकर उसकी खाक को वो जब हम पर उड़ाएगा तो तब जाकर हम पाक होंगे। तो बछड़ा आएगा तो इसे कैसे ज़बह किया जाएगा, उसके लिए क्या छुरी होगी, उसे उन्होंने तैयार कर ली है। और बछड़े को जहाँ लिटाया जाएगा उस टेबल को मैंने तैयार कर लिया है। और जब बछड़े को जब उसे जो है जलाकर उसका खाक उड़ाया जाएगा तो किस में उड़ाया जाएगा, उसके लिए भी उन्होंने बर्तन वगैरह तैयार कर लिया, यानी इस हद तक इनकी तैयारी है, इस हद तक इन्होंने पूरी चीज़ों की तैयारी कर ली। और वो ग्रेटेस्ट प्रीस्ट, जिसे हम मसीह दज्जाल कहते हैं, उसे वो ग्रेटेस्ट प्रीस्ट कहते हैं, उसके बिल्कुल आने का वक्त है उनके पास, इसीलिए बड़े बेताबी से इंतज़ार कर रहे हैं। और कई मरतबा इन्होंने कहा कि अचानक हमें वो लाल बछड़ा दरियाफ्त हो गया, जिसका नाम इन्होंने मिलोडी रखा है, अचानक कहते हैं कि हम दरियाफ्त हो गए और उसके पीछे एक हंगामा मचता है। फिर एक मरतबा ऐसे ही हुआ तो किसी हाकाम ने आकर कहा कि इसके दो बाल नीचे से सफ़ेद हैं, तो हम जिसके इंतज़ार में वो पूरा मुकम्मल लाल होना चाहिए, तो फिर उसे छोड़ दिया इन्होंने। तो इस तरीके से अजीज दोस्तों बे इंतहाई के साथ ये इंतज़ार कर रहे हैं इस दौर का, जिसे वो गोल्डन पीरियड कहते हैं। तो दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़माना इनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका, सुनहरा ज़माना था, क्योंकि बहुत तरक्की हुई, सारी दुनिया में बात पहुंची, और उस वक्त का इस्लाम वही था, सारी दुनिया में इस्लाम पहुंचा, बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया। तो दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद उनके फर्जंद सुलेमान आए, और वो भी अल्लाह ने उन्हें भी इल्म दिया था, और साथ साथ रिसालत और मुल्क बादशाहत दोनों को अल्लाह ने उन पर जोड़ दिया था। तो सुलेमान भी काफ़ी एक मुद्दत तक अपनी हुकूमत कर रहे थे। और सुलेमान अलैहिस्सलाम की खूबियों में से खूबी ये थी कि उन्हें अल्लाह सुबहाना व तआला ने हवाओं में तसल्लुत दिया था, हवाओं को कंट्रोल करते थे। कोई कश्ती बिजनेस चीज़ अपनी जो है कश्तियों में भर के भेजना चाहते तो हवा से कहते कि इस तरफ चल, तो हवा इस तरफ चलती, तो उसके बाद उनकी कश्तियाँ निकल जाती थी। तो हवाओं में अल्लाह ने उन्हें तसल्लुत दिया था, और जिनों पर अल्लाह ने उन्हें काबू दिया था, और वो जानवरों की ज़बान समझते थे, जानवरों से गुफ्तगू करते थे। तो इनका जो लश्कर था इसमें ना कि सिर्फ इंसान थे बल्कि इसमें जिन भी थे, हैवानात भी थे, दरिंदे परिंदे सब थे, सब मिलाकर इनका एक मजबूत लश्कर हुआ करता था। और दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह सुबहाना व तआला ने, जैसे आपने सुना, वो सुनहरा गला दिया था, जिसे वो अल्लाह की तारीफ करते थे, जबूर पढ़ते थे, और जबूर जब पढ़ते तो इनके साथ पहाड़, चरिंदे, जानवर सब पढ़ते थे। तो
इस अंदाज से अल्लाह ने दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम पर अपनी नेमतों को मुकम्मल किया। उसके बाद ये दो हजरात दुनिया से रुखसत हो गए। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से तो कुरान कहता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्हों के जरिए से बड़े बड़े डेग बनाए, बड़े बड़े रिकाबियों को बनाया, बड़ी बड़ी चीज़ों को बनाया, और ऐसे महसूस होता है कि वो कोई चीज़ बन रहे थे जिन्हों को रखकर। तो बाद के उलमा ने कहा कि ये असल में हैकल सुलेमानी, सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो है दोबारा वो बैतुल मुक़द्दस का रिनोवेशन था, ये तो ये रिनोवेट कर रहे थे। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दोबारा रिनोवेट करके इसे बड़ा ही ज़बरदस्त एक मंजर दिया था बैतुल मुक़द्दस के लिए, जिसे वो लोग हैकल सुलेमानी कहते हैं। अच्छा, ये हैकल जो सुलेमानी है, क्या यही है जहाँ आज मस्जिद अक्सा है या फिर कोई दूसरी जगह है? याद रख लीजिए, ये उनके मौर्रिख जिनका नाम याकूब है, यहूदी मौर्रिख है, वो कहता है कि हैकल सुलेमानी था, वो था एक दूसरी जगह, एक पहाड़ है जिसका नाम सहयून ज़ियोन, उस पहाड़ में ये हैकल था। आज जहाँ मस्जिद है वहाँ पर हैकल सुलेमानी नहीं था, ये उनका राय, उनकी राय है, उनके मौर्रिखीन की राय है। लेकिन बाज इसमें जो ज़ियोनिस्ट नज़रिया रखते हैं, उनका कहना है कि नहीं, यही जगह है जहाँ मुसलमानों ने मस्जिद बनी है, यहीं पर हैकल सुलेमानी हुआ करती थी, मुसलमानों ने इसे ढाकर उस पर अपनी मस्जिद खड़ी की है। जबकि हकीकत यह है कि जब मुसलमान बैतुल मक़दिस की ज़ियारत के लिए गए, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु जब बैतुल मक़दिस गए, तो बैतुल मक़दिस बिल्कुल अपनी आखिरी सांस ले रही थी। मस्जिद हर जगह दीवारें गिर के, इमारतें गिर के, नेस्त व नाबूद होकर, कोई भी चीज़ अपनी जगह नहीं थी, बिल्कुल वीरान थी जगह। तो जब उमर बिन ख़त्ताब को चाबियाँ सौंपे गए, तो उस वक्त यही हालत थी। जब नमाज का वक्त आया तो उमर बिन ख़त्ताब ने पूछा कि, तलाश किया कि उस सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिंबर कहाँ जहाँ पर वो ठहर कर नमाज़ पढ़ा करते थे। तो जब उन्हें वो चीज़ बताई गई तो ताज्जुब में पड़ गए, वहाँ तो पूरा कचरा डाला हुआ था, इन्होंने कचरा डाल कर रखा था। तो उमर बिन ख़त्ताब ने साफ़ किया और उसके बाद वहाँ पर जमात से नमाज अदा की गई। तो इस तरीके से बैतुल मक़दिस को मुसलमानों ने बग़ैर लड़ाई किए, बग़ैर खून बहाए, मुसलमानों के हाथों में उनके लीडर्सों ने इसकी चाबियां सौंपी थी। इस एतबार से दुनिया का कानून है कि अगर किसी भी कौम के यहाँ कोई भी चीज़ इस नाहिये से अंदर आ जाए, इस तरीके से वो अपने हाथ में ले ले, तो ये उनकी मिल्कियत होती है, ये उनका होता है पूरा। तो इस एतबार से फ़लस्तीन ये पूरे का पूरा मुसलमानों का है। और उमर बिन ख़त्ताब ने जितनी भी बस्तियाँ फ़तह हुई थी, चाहे वो इराक़ हो, शाम हो, फ़लस्तीन जो भी हो, इन तमाम बस्तियों की जितनी भी ज़मीनें हैं, ये कहा कि पूरी ज़मीनें वक्फ की ज़मीनें हैं, यहाँ पर जो भी रहेंगे वो बैतुल मक़दिस बैतुल माल को वो किराया देंगे, चाहे वो पूरे का पूरा इराक़, पूरे का पूरा शाम, ये जितनी भी ज़मीनें हैं इसका कोई मालिक नहीं हो सकता, क्योंकि इसके असल मालिक मुजाहिदीन हैं जिन्होंने इन्हें फ़तह किया। लेकिन उमर बिन ख़त्ताब ने कह दिया कि हाँ, मुजाहिदीन को उनका हिस्सा मिलेगा, लेकिन ये पूरी की पूरी बस्ती मुसलमानों पर वक्फ होगी। फ़लस्तीन मुसलमानों को वक्फ है, फ़लस्तीन सिर्फ फ़लस्तीन वालों का नहीं है, बल्कि हम मुसलमानों का भी हिस्सा है उसमें, तमाम मुसलमानों पर वक्फ है वो। इसे हमको अच्छी तरीके से समझ लेना चाहिए। तो जिस अंदाज से मुसलमानों के पास ये ज़मीन आई, बिल्कुल लीगल था, इसमें कोई इलीगल चीज़ नहीं, बाकायदा मुसलमानों ने इसे हासिल किया अपने पास। तो जब कोई भी कौम इस तरीके से ज़मीन दे देती है तो दोबारा वो लेती कैसे है? दोबारा वो फिर लड़कर लेती है, छीनती है, वरना दूसरे एतबार से वो लीगली तौर पर साबित नहीं कर सकती कि हमारी ज़मीन है। लेकिन आज हो क्या रहा है? आज ये हो रहा है कि ये ज़मीनों को कहते हैं कि ज़मीनें हमारे आबाओ अजदाद की हैं, मुसलमान बाद में आकर बस गए हैं, ठाके देखे तारीख क्या कहती है, उनके बड़े जानते हैं कि हकीकत क्या है। लेकिन ये रोकरदानी, ये नाफरमानी, ये गद्दारी, ये बेवफाई यहूदियों के घुट्टी में पड़ी हुई है ना। अब सारी ज़मीन में से उन्हें मार मार कर भगाया जा रहा है, उधर यूरोप से भगा दिया गया और सारी दुनिया से भगा दिए गए, तो अब इन्हें चारों नाचार, अल्लाह खैर सला, सिर्फ यही ज़मीन बाकी है उनके पास। तो वापस इधर आके उन्होंने अपने आप को बसाया 1940 के अंदर, और उसके बाद बलफोर एक्ट के तहत इन्हें वहाँ के शहरी मुकर्रर किया गया, उन्हें एक मुस्तकिल ज़मीन देने का वादा किया अंग्रेज़ों ने। और उस वक्त के मुसलमानों ने खूब लड़ा, लेकिन अंग्रेज़ थे जिन्होंने अपनी गद्दारी को अच्छी तरीके से निभाया। उस ज़मीन में जहाँ यहूदियों के लिए कुछ भी था ही नहीं, उस ज़मीन में यहूदियों के लिए उन्होंने बड़ी बड़ी बस्तियाँ बना दी,
और आज क्या मामला है, वो आज कहते हैं कि इस फलस्तीन के नाम की कोई बस्ती है ही नहीं, ये जो भी है इसराइल है। और फलस्तीनियों को अब वो चाहे तो हमारे पार्लियामेंट में आए, वो चाहे तो हमारी शहरी बनकर रहे, लेकिन हुकूमत तो हमारी होगी। यानी घुस बैठे थे और बाद में इन्होंने पूरा अपना हक जमा कर लिया। ये दुनिया की आंखों के सामने हो रहा है, एक खुला खुला जुल्म है। ये ऐसा जुल्म है कि कोई इसका इनकार नहीं कर सकता, लेकिन जुल्म है करेंगे, यही उनकी शिद्दत है। जुल्म ठीक है मानते हैं, लेकिन करेंगे। इसे हासिल करने के लिए हम सारी दुनिया के लोगों का खून बहा देंगे, कोई हमें पर तकलीफ नहीं, सबको मार डालें ठीक है, कोई बात नहीं, मर जाए कोई, क्योंकि वो तो गैर जो यहूदियों को जेंटाइल्स कहते हैं ना, सब मर जाए, कोई फिक्र नहीं उन्हें, उन्हें वो चीज़ चाहिए किसी भी हालत में। बहरहाल अजीज दोस्तों, ये इनके जो है इनकी रोकरदानियाँ, इनकी गद्दारियाँ हैं यहूदियों की। तो बहरहाल सुलेमान का ज़माना इतना ज़बरदस्त ज़माना था, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो उन्होंने मस्जिद बनाई, और मस्जिद में उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त इंतज़ाम किया था इबादत करने के लिए। और उसके बाद वहाँ पर उन्होंने मिंबर बनाए, ठीक है, और उसके बाद सारे लोगों से कहा कि तुम इधर आओगे, इस मस्जिद में आके इबादत करोगे। तो इतनी बड़ी तादाद आती थी कि रोज़ाना 20,000 से ज़्यादा गायें ज़बह करके उनका गोश्त तकसीम किया जाता था गरीबों में। यानी इतनी बड़ी तादाद रोज़ाना इस मस्जिद में आती जाती थी और इबादत होती थी, और बहुत सारे लोग बड़े अच्छे अंदाज से ज़िंदगी गुजार रहे थे। और जैसे ही सुलेमान का ज़माना ख़त्म हुआ, जैसे ही उनका ज़माना ख़त्म हुआ, तो उनके यहाँ दो लड़के हुए। ये दोनों लड़के ने आपस में लड़ा, इन्होंने इनकी सल्तनत को दो हिस्सों में बांट लिया। नॉर्थ में इन्होंने जो है बरहा या फिर बलआम नामी एक सल्तनत कायम की, और साउथ में इन्होंने इसराइल कायम किया था। इसराइल उस ज़माने में कायम हुआ था, ठीक है। तो ये दो स्टेट्स बन गए थे। आपस में इनकी लड़ाइयाँ होती रही। जब लड़ाइयाँ ज़्यादा हो गई तो फिर बार बार इन पर अल्लाह का अज़ाब आया। नेस्त तो नाबूद कर दिए गए, ख़त्म कर दिए गए, उजाड़ कर फेंक दिए गए, ठीक है। तो इसके बाद अजीज दोस्तों, सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद इस फलस्तीन में बहुत सारे अनबिया आए, लेकिन बिताकीद सबूत के साथ अगर हम किसी का नाम ले सकते हैं जो बाद में इनके आए, वो थे ज़करिया अलैहिस्सलाम। ईसा अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, ये सब एक ही ज़माने में थे। ज़करिया अलैहिस्सलाम ये उस वक्त के इनके अपने ज़माने के नबी थे, और इनकी ज़िम्मेदारी थी बैतुल मक़दस की देखभाली और बनी इसराइल को दीनी तालीम देना। लेकिन बनी इसराइल के जो यहूदी थे वो हमेशा मुखालफत करते थे, वो भी ज़करिया के पीछे पड़े हुए थे, और उन्होंने कत्ल करने की कोशिश की, और अनबिया अलैहिस्सलाम को बाकायदा कत्ल करते थे ये लोग। यक्तक़तुलून अलअनबिया, अल्लाह कहता कुरान में, तुमने कई मरतबा कुरान अनबिया को कत्ल किया। तो अनबिया कत्ल करना इनका शेवा था। तो कौन से अनबिया को इन्होंने कत्ल किया? बहुत सारे अनबिया को इन्होंने कत्ल किया, लेकिन मुफस्सिरीन आम तौर पर जिसकी मिसाल देते हैं वो है ज़करिया और यहया अलैहिस्सलाम। ये दो बाप बेटों को इन्होंने कत्ल किया था, बाकायदा कत्ल किया था ज़करिया अलैहिस्सलाम। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से आता है कि इन्होंने बाकायदा चेस करके ज़करिया का कत्ल किया था, और यहया के ताल्लुक से आता है अलैहिस्सलाम के, जब एक जो रूमी औरत थी, उसका शौहर जो एक बादशाह था, उसने उस बीवी से पूछा कि तुम्हें क्या चाहिए, तो उसने कहा कि मुझे यहया का सर चाहिए। तो बाकायदा यहया अलैहिस्सलाम कत्ल करके उनका सर पेश कर दिया गया था तस्त में रख के। तो इस अंदाज से इन दोनों को कत्ल कर दिया गया। तो दोनों की ज़बरदस्त दावत हुआ करती थी। यहया अलैहिस्सलाम को ये जो है जॉन कहते हैं, जॉन द बैप्टिस्ट मशहूर हैं बाइबल के अंदर। यानी बैप्टिस्ट, बैप्टिज्म का माना क्या है, यानी ये लोगों को लाते और इस्लाम कबूल करवाते थे, और इस्लाम जब कबूल करता था आदमी, उसे नहाना होना ज़रूरी था, नहाता है आज भी, जो भी आदमी इस्लाम कबूल करता है सुन्नत है कि वो नहाए, मुस्तहब है कि वो नहाए, ताकि वो अपनी जो है ज़हनी गलाजत के साथ जिस्मानी गलाजत को भी हटा दें, साफ़ सुथरा हो जाए। तो ये लोगों को ला ला कर इस्लाम कबूल करते थे, इस हद तक इनके दावत का काम था, ज़बरदस्त काम करते थे यहया अलैहिस्सलाम। और यहया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम ये दोनों खालाजात भाई हैं। यहया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम ये दोनों खालाजात भाई हैं। तो यहया अलैहिस्सलाम का आखिरी ज़माना था कि ईसा अलैहिस्सलाम मंजर आम पर आते हैं। ऐसे मालूम होता है कि जब तक ज़करिया थे तो उनके मातहत थे यहया अलैहिस्सलाम, और जब ज़करिया कत्ल कर दिए गए उसके बाद यहया अलैहिस्सलाम बड़ी तेज़ी से बनी इसराइल के दरमियान काम करते थे। ये वो ज़माना था जहाँ जब रूमी हावी आ गए थे,
रोमियों ने फलस्तीन को अपने कब्जे में ले लिया था। रोमियो रोमन्स जो निकले थे टर्किया से, वो आए इन बस्तियों को अपने कब्जे में ले लिया था, और पूरे के पूरे यहूद और पूरे के पूरे यहूद उलमा इनके मातहत थे। तो वो रोमन के तरफ से एक गवर्नर को उन्होंने मुकर्रर किया था, वो यहूदियों में से था गवर्नर, और ये जो यहूदी गवर्नर था ये रोमन बादशाह के मातहत होगा, और रोमन बादशाह की उसकी जो आर्मी फलस्तीन में हुआ करती थी और पुलिस उनकी हुआ करती थी। तो ये जो यहूदी उलमा थे ये रोमियों के साथ मिलकर अनबिया अलैहिस्सलाम को कत्ल करने में मशहूर हैं। जो भी मामला है फंसा देते पुलिस के पास, आर्मी के पास, कहते कि यह आदमी निकला आया है, यह आदमी हमारे दीन की मुखालफत करता है, यह आदमी फलां फलां गलती कहता है, हम सबको गलत कहता है, इसे मारो इसे। ऐसे इन्होंने बहुत जुल्म किया अनबिया अलैहिस्सलाम पर। तो जकरिया पर ऐसे ही जुल्म हुआ, कत्ल कर दिए गए, और यही अलैहिस्सलाम पर वैसे ही जुल्म हुआ और कत्ल कर दिए गए। उसके बाद अजीज दोस्तों ईसा अलैहिस्सलाम का नंबर आता है, और ईसा अलैहिस्सलाम ये क्या है, तमाम अनबिया रसूल में सबसे आखिरी रसूल हैं, इनके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आखिरी रसूल से पहले एक माइनस वन वो थे ईसा अलैहिस्सलाम। गोया कि ईसा अलैहिस्सलाम की बेअसत, ईसा अलैहिस्सलाम को भेजना अल्लाह की तरफ से एक फाइनल वार्निंग थी बनी इसराइल को कि देखो ये आखिरी रसूल हम भेज रहे हैं, इसके बाद तुम रोकर दानी करते रहोगे तो उसके बाद तुम्हारे से इमामत छीन ली जाएगी, अब तुम कहीं के नहीं रह जाओगे और हमेशा के लिए तुम पर अल्लाह की लानत होगी, क्यामत तक तुम्हें दुश्मन माना जाएगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम आए, और ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हम जानते हैं एक बहुत बड़ा मोजज़ा, एक बहुत बड़ा करिश्मा था। पैदा हुए ईसा अलैहिस्सलाम, और उनकी माँ जिनका नाम मरियम था, मरियम बिन्त इमरान, मरियम बिन्त इमरान, क्या इमरान ने रसूल थे नबी थे ये तो मालूम नहीं, इतना तो मालूम होता है कि बैतुल मक़दिस के जिम्मेदारों में से थे वो। और जब मरियम अलैहिस्सलाम पैदा हुई उनकी वालिदा ने ये दुआ किया था अल्लाह के पास कि अल्लाह मेरे पेट में जो बच्चा है वो पैदा होगा तो मैं इसे बैतुल मक़दिस के लिए वक्फ़ कर दूंगी। लेकिन हुआ ये कि उनके यहाँ लड़की पैदा हो गई, तो फिर भी उन्होंने अपनी नीयत पूरी की, उस लड़की को डेडिकेट कर दिया। तो उसके बाद ज़करिया अलैहिस्सलाम ने मरियम अलैहिस्सलाम की कफाला अपने हाथ में ली, यानी जिम्मेदारी ली। तो मरियम अलैहिस्सलाम ये हमेशा के लिए बैतुल मक़दिस में इनके लिए कमरा बना दिया गया था, बाला कमरा, और वो हमेशा के लिए रहती थी और वहीं पर इबादत में मसरूफ़ रहती थी। उनका काम यही था कि इबादत में मसरूफ़ रहें और उसके बाद मस्जिद की देखभाल करें। तो इनके ताल्लुक से कुरान कहता है कि कुल्लमा दखला अलैहा ज़करिया अल-महराब वजद इंदहा रिज़्क़ा, और जब भी ज़करिया अलैहिस्सलाम उनके पास पहुंचते तो देखते कि उनके पास कुछ खाने के लिए है। ज़करिया पूछते हैं कि मैं तुम्हारा जिम्मेदार हूँ, मुझे खाना लाना चाहिए, मुझसे पहले कौन है वो जो तुम्हारे पास खाना पहुँचा देता है? तो मरियम अलैहिस्सलाम कहती हैं कि हुआ मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ से इंतज़ाम होता है। तो इस अंदाज से, और मेवे, बेहतरीन मेवे और गैर सीजन फ्रूट्स नज़र आते थे उधर, तो उसे मालूम हुआ कि अल्लाह की ये बहुत ही नहायत पारसा बंदी हुआ करती थी। और जब इनका ये मामला था, ये कभी बाहर निकलती भी नहीं थी, पूरी पूरी ज़िंदगी उन्होंने इबादत में गुजारी, तो अचानक इनके यहाँ एक फ़रिश्ता नज़र आता है, फ़तमस्सल लहा बशरन सवीया, उनके सामने एक फ़रिश्ता नज़र आता है। तो ताज्जुब में पड़ जाती हैं, कहती हैं कि तुम कहाँ से आ गए, इधर कौन हो तुम? तो जिब्राइल कहते हैं कि हम अल्लाह की तरफ से आपके पास भेजे गए हैं, हमें हुक्म है कि तुम्हारे रहम में एक बच्चा डालें। तो घबरा जाती, कहती है कि लम यमसस्नी बशर, मुझे तो किसी मर्द ने छुआ तक नहीं, ये कैसे हो सकता है? क़ाला हुवा मिन इंदिल्लाह, अल्लाह का हुक्म है, और अल्लाह का हुक्म होता है, और उनके रहम में एक नुतफा डाल दिया जाता है जिसके ज़रिए से ईसा अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश एक बहुत बड़ा करिश्मा था, बग़ैर बाप के पैदा हुए थे। और मरियम जब उनकी पैदाइश हुई तो मरियम अलैहिस्सलाम के लिए हुक्म था कि आप तीन दिन तक किसी से गुफ्तगू नहीं करोगे, और जब जचकी का मौका आएगा तो दूर चली जाओ। तो वैसे ही उन्होंने किया, दूर चली गई, जचकी हुई, जब वापस आई तो उन्हें हुक्म था कि किसी से गुफ्तगू ना करें, हम किसी से गुफ्तगू ना करें, खामोश रहें, कोई अगर कुछ पूछे तो इशारा कर दें, बस बच्चे की तरफ इशारा कर दें। तो ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ जब भी इशारा करते, ईसा अलैहिस्सलाम बोलते थे, माँ की गोद में थे लेकिन बोलते थे। ईसा अलैहिस्सलाम उन बच्चों में से हैं जो पैदाइशी बोलना जानते थे, और कैसे बोलते थे, قال اني عبد الله, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, आतानी अल किताब, मुझे अल्लाह ने किताब दी है, वजअलनी मुबारका, और अल्लाह ने मुझे मुबारक बना है, वस्सलामु अलैया,
حين ولدت وحين اموت وحين ابعث حيا. ठीक है, शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे ईसा अलैहिस्सलाम का गुफ्तगू करना माँ की गोद में, तो उनकी पैदाइश एक करिश्मा था, अल्लाह की तरफ से मौजज़ा था। तो बनी इसराइल पहले से इंतहाई फितना परस्त लोग, और जब उन्होंने देखा कि मरियम अलैहिस्सलाम के हाथ में बच्चा, और जब उनकी शादी नहीं हुई तो उन्होंने बड़ा ही बात का बतंगड़ बना दिया था, है ना, खुल्लम खुल्ला वो लानो तान करने लगे। तो मरियम अलैहिस्सलाम चुपके से इशारा कर देती बच्चे की तरफ, और बच्चा बोलता था, कहता काला इन अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह ने मुझे नबी बनाया, अल्लाह ने मुझे मुबारक बनाया है, और मुझ पर सलामती हो जब मैं पैदा हुआ और जब मुझे दोबारा ज़िंदा किया जाएगा। तो इस अंदाज से बड़े ताज्जुब में पड़ जाते और बनी इसराइल पूरे खामोश हो जाते, और इस अंदाज से ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और इस अंदाज से उनकी परवरिश हुई। ईसा अलैहिस्सलाम और यहिया अलैहिस्सलाम में उम्र में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं, बाज़ मौर्रिखीन के मुताबिक 3-4 साल का फ़र्क है। जब ईसा अलैहिस्सलाम जब यहिया अलैहिस्सलाम मैदान में थे और वो दावत का काम कर रहे थे, वो पूरा कुछ कर रहे थे, तो उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं है। और यहिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से भी कुरान कहता है कि कान नबीयन हसूरन नबिया, वो एकदम इंतहाई पारस आदमी, उन्होंने शादी नहीं की थी, इंतहाई नेक आदमी, वो हनानम मिन लदुन्ना, हमने उन्हें बहुत ही चाहा, अल्लाह कहता है सुभानअल्लाह, हमने बहुत ही लाड़ प्यार दिया था उन्हें। यहिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से ये लफ्ज़ है, लाड़ प्यार दिया था, और लाड़ प्यार जिसे दिया हुआ क्या उसका मामला, उसे शहीद कर दिए लोगों ने, शहीद करके उसकी सर को एक प्लेट में रख के पेश कर दिया गया। अल्लाह की मर्ज़ी है ना, कोई पूछ नहीं सकता, अल्लाह दर्जात बुलंद करना चाहता है, आजमाइश में डालता है तो दर्जात बुलंद करता है। ये नहीं चाहता कि अल्लाह के नेक बंदे जन्नत में जाएं और जन्नत में उनके लिए मामूली दर्जात हों, अल्लाह जिसे चाहता है उसे बदला जन्नत में देता है, बुलंद दर्जे बन्नत जन्नत में देता है, उसके लिए इंतजाम होते हैं दुनिया में। अल्लाह जिसे चाहता है उसे दुनिया देता नहीं, ऐसा मामला नहीं है, अल्लाह जिसे चाहता है उसे अल्लाह दीन देता है, दीन की मोहब्बत देता है, दीन के लिए मेहनत और जुस्तजू करने का जो है उसके दिल में वो जज्बा डाल देता है, यही बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी की कोई अहमियत नहीं अल्लाह की नज़र में। जैसे अल्लाह ने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लौ कानत दुनिया तअदिलु जनाह बऊद इंद अल्लाह लमा सका मिनहा काफिरुन शरबतमा, अगर अल्लाह के नज़र में दुनिया पच्चर मच्छर के पर के बराबर ही हो जाए तो याद रख लें काफिर को एक घूंट पानी ज़मीन में नहीं मिलेगी, यानी अल्लाह के नज़र में मच्छर के पर के बराबर भी इस दुनिया की अहमियत नहीं है। तो अल्लाह ने दुनिया को बनाया है एक आजमाइश के लिए, यहाँ से हमको निकलना है और उसके बाद हमेशा की ज़िंदगी है जहाँ पर हमारी ख्वाहिशात पूरी होने वाली हैं, हम जो भी चाहते हैं हमें वहाँ मिलने वाला है, यहाँ पर मिलने वाला नहीं है। इसीलिए जितने भी नेक होते हैं उन्हें अल्लाह सुबहान व तआला आजमाता है, और बड़े बड़े आजमा अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आजमाया। أحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ क्या तुम ये समझते हो कि बगैर आजमाइश में डाले कोई तुम्हें तकलीफ आकर नहीं छोएगी और आसानी से जन्नत में चले जाओगे? हरगिज नहीं, ऐसा होता नहीं है। क्या तुमने अगले वालों के किस्से नहीं पढ़े, तुमसे पहले जो बुजुर्ग हजरात गुजरे हैं क्या उनके ताल्लुक से तुमने नहीं जाना है कि उनके पैरों को हिला दिया गया था, आजमाइश में डाले गए, परेशान हुए, चीख चीख कर अल्लाह को उन्होंने पुकारा, यहां तक कहा कि अल्लाह तेरी मदद कब आएगी? तो अल्लाह ने बदले में कहा अला इन्ना नसरल्लाह करीब, लोगों जान रखो कि अल्लाह की मदद अन करीब आने वाली है। तो इस एतबार से अजीज दोस्तों अल्लाह सुबहाना वाला अपने बंदों को आजमाता है। इन अशद कहते तुम्हें सबसे ज्यादा जिसे आजमाया जाता है वो अनबिया अलैहिस्सलाम है, और उसके बाद जैसे जैसे आदमी का दर्जा अल्लाह के करीब होते जाता है उतनी ज्यादा उसकी आजमाइश आती रहती है। तो आजमाइश आना याद रख लीजिए इंसानों की जिंदगी का हिस्सा है, और मोमिन को जब भी आजमाइश आती है, कोई मुसीबत आती है, उसके लिए फायदा ही फायदा है। नबी सल्लम कहते हैं कि मोमिन के लिए फायदा ही फायदा है, अजबन लि अमर المؤمن इन असाबत ضرّ فصبر فكان خيرا له وان اصابته سرا فشكر فكان خيرا له। नबी सल्लम कहते हैं कि मोमिन का मामला तो बड़ा ही अजीब मामला है, इसे खुशियां आती हैं उस पर वो शुक्र गुजार बन जाए तो उसके लिए उसमें खैर है, अगर इसे परेशानियां आती हैं तो उसमें वो सब्र करता है तो उसमें उसके लिए खैर है। खुशी के हालत में शुक्र, मुसीबत के हालत में सब्र, शुक्र और सब्र ये दो मरहलों के दरमियान मोमिन की जिंदगी होती है।
मोमिन के लिए किसी में नुकसान नहीं है, याद रख लीजिए, है ना। और नुकसान उन लोगों के लिए जिनके दिल में ईमान नहीं, उन्हें समझ में नहीं आता कि मुसीबत क्यों आई, मैं तो इतना अच्छा सब कुछ किया मैंने, लेकिन फिर मुसीबत क्यों आती है उन्हें समझ में नहीं आ रही बात। और जो मोमिन होते हैं उन्हें मालूम है कि दुनिया का कानून है ये, लकद खलकना लिंसान फी कबद, हमने इंसान को तकलीफ में पैदा किया, ये तकलीफ इंसान का हिस्सा है, परेशानियां उसकी जिंदगी का हिस्सा है, आजमाइश से कोई बाहर नहीं निकल सकता, आजमाइश हमारी जिंदगी का हिस्सा है, चाहे आप जितने भी नेक क्यों ना हो जाएं और चाहे आप जितने ही बुरे क्यों ना हो जाएं, ये दुनिया का कानून है, ऐसे ही चलेगा। कानून बदलने की कोशिश करना बेकार है, तो इस कानून को समझते हुए आगे बढ़े, यही उसूल है। कई लोग ऐसे हैं जो जब भी नेकियां करते हैं चाहते हैं कि उनके लिए सिर्फ खैर ही खैर आए, ये उनकी तरफ से गलती है, ऐसा होता नहीं है, ऐसे होता नहीं है। चाहे आदमी जितना भी नेक हो जाए आजमाइश से बच नहीं सकता। हाँ, हम दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें आजमाइश से बचा, कोई आजमाइश में पड़ना नहीं चाहता, अगर आजमाइश आ जाए तो रब्बुल आलमीन हमें आजमाइश में सबात कदमी के साथ जीत दे दे या रब्बुल आलमीन। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरान में अल्लाह ने ये दुआ सिखा दी कि रब्बना आतीना फी दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना व क़िना अज़ाबन्नार, ए अल्लाह दुनिया में अच्छाई और आखिरत में अच्छाई और जहन्नम की आग से हमें बचा ले। तो दुनिया में भी हम खैर चाहते हैं और आखिरत में भी खैर चाहते हैं, यही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम यही सिखाया है कि आप दुनिया में आप आजमाइश मत मांगे, मुसीबत मत मांगे, वो तो तुम्हें आने वाली है, उसे तो कोई बच नहीं सकता, आप मांगते क्यों हो, है ना। आप पॉजिटिव साइड रहो, आप चाहो कि कम आपके लिए मुसीबतें आए, कम आपके लिए परेशानियां आए, और दुनिया में भी तुम्हारे लिए अच्छा हो और आखिरत में तुम्हारे लिए अच्छा हो। तो बहरहाल अजीज दोस्त, यहीआ अलैहि सलाम इतने बुलंद मर्तबा वाले नबी रसूल, और उनके साथ ये पेशा मामला। तो इस अंदाज़ से अजीज दोस्तों, जब तक यहीआ अलैहि सलाम मैदान में थे ऐसे नजर आता है कि ईसा अलैहि सलाम मंजर आम में नहीं आए, वो अपनी इबादत में मसरूफ थे, कहाँ चले गए थे पता नहीं। और उनकी ज़िंदगी आप कुरान में पढ़ेंगे और उनकी ज़िंदगी बाइबल वगैरह में पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि वो मंजर आम में, यानी उनकी पब्लिक लाइफ शुरू होती है 30 साल के बाद। जब तक वो 30 साल के नहीं हो गए, कहाँ गए थे, कहाँ रहे थे, इस ताल्लुक से तफसील नहीं मिलती। लेकिन ये जब इस दुनिया को छोड़कर ऊपर जा रहे थे, तो उस वक्त मरियम अलैहिस्सलाम इनकी वालिदा मौजूद थी, इतना तो यकीनी है। तो लेकिन ये कहाँ इन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी, इस ताल्लुक से तारीख खामोश है। हो सकता है कि पहले से मैदान में यहीआ अलैहिस्सलाम थे, उन्हें उनकी तरफदारी कर रहे थे और खामोश थे, मैदान में नहीं उतरे थे। और जब यहीआ अलैहिस्सलाम को उन्होंने कत्ल कर दिया, तो उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम पूरे का पूरा वक्त इसी के लिए उन्होंने लगाया कि बनी इसराइल के अंदर से बिदात को निकाले। यहीआ अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम का काम क्या था? काम यह था कि इस बनी इसराइल बिगड़ी हुई नाफरमान बदबख्त कौम को दोबारा जिंदा करें, यही काम था उनका। यही बार बार इन्होंने हज़ार मरतबा यही उन्हें समझाया, लेकिन मानने वाले हमेशा कम हुआ करते थे। नाफरमानी करने वाले, रोकरदानी करने वाले, इनकी तादाद अनगिनत हुआ करती थी, बहुत बड़ी तादाद बनी इसराइल में नाफरमान हुआ करती थी, कम लोग होते थे जो नेक होते थे। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल कोशिश की, और ईसा अलैहिस्सलाम का मामला यह था अज़ीज़ दोस्तों कि अल्लाह ने ऐसे ऐसे मोजज़ात से सरफराज किया था कि अल्लाह अकबर, ताकि बनी इसराइल की ज़बान बंद हो जाए, क्योंकि वो सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद से इन्होंने जादुओं को सीख सीख के खूब कुफर किया, और जादूगरी उरूज पर पहुंची हुई थी इनके ज़माने में। तो ईसा अलैहिस्सलाम आए, इन्होंने ऐसे ऐसे मोजज़े कर दिखाए कि यहूदी बिल्कुल खामोश हो गए। यहाँ तक मामला होता था कि मट्टी का ढांचा निकालते, चिकनी मट्टी निकालते और उसमें परिंदा बनाते, फूंक मारते तो परिंदा उड़ जाता, इतना बड़ा मोजज़ा। अल्लाह कहता है परिंदा बन के उड़ जाता था, और मरीजों को बीमारों को छूते तो शफायाब हो जाते थे लोग, यानी इस हद तक। और ये जो खाने, इनके जो टुकड़े थे खाने के, वो अगर पुर्जे छोड़ दें, किसी भी बीमार ने उसे खा लिया तो वो भी शफायाब हो जाते थे, यानी इस हद तक बाबरकत आदमी थे। और इनकी ज़िंदगी कैसी थी, इनके हाथ में कटोरा हुआ करता था और लिबास बिल्कुल मोटा लिबास पहनते थे, बस यही इनकी पूरी ज़िंदगी थी। और पूरे का पूरा दिन ये इसी में लगाते थे कि बनी इसराइल को दुरुस्त करें, उन्हें तालीम दें। और उनके साथ वो 12 हवारीन जमा हो गए थे, और इन 12 लोगों को लेकर फ़लस्तीन में घूमा करते थे इस्लाही काम करते हुए। अब इसमें शक नहीं कि ये सिर्फ फ़लस्तीन में ही नहीं रहे होंगे, कहीं और भी गए होंगे, घूमे होंगे। बहरहाल इस ताल्लुक़ से तारीख़ खामोश है,
हमको जो तफसीरात मिलती हैं वही जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो उसके बाद इनकी 3 साल की ज़िंदगी है जो इंतहाई हंगामे की ज़माने की थी। और जब ईसा अलैहिस्सलाम इनके सामने आ गए, यहूदी उलमा इनके खिलाफ हो गए थे और ईसा अलैहिस्सलाम ने खुलकर उनकी मुखालफत की, खुलकर उनके खिलाफ बोलते थे, उनकी पूरी बिदात खुराफात और शिरकियात का समझिए कि पोस्टमार्टम किया करते थे। तो इसलिए पूरे के पूरे यहूदी इनके दुश्मन हो गए थे, चाहते थे कि इन्हें कत्ल कर दें जैसे इसे पहले वालों को उन्होंने किया। तो फिर रोमन से मामला फंसा दिया, कहा कि इसे खत्म कर दिया जाए। तो रोमन्स, कहा जाता है कि रोमन्स आए, इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को अरेस्ट किया, अपने साथ लेकर गए, अजियत दी और यहूदियों से पूछा गया कि तुम्हें ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़ना है या फिर फुला चोर जिसे तुमने तकलीफ दी, जिसने तुम्हें तकलीफ दी, तुम्हारे मालों को लूटा, वो भी जेल में कैद खाने में है, दोनों में से किसे छोड़ें? तो यहूदियों ने कहा कि उस चोर को छोड़ दें। ईसा अलैहिस्सलाम से इन्होंने इस हद तक मुखालफत की और उन्हें कत्ल करने की मुकम्मल कोशिश की। और जब ईसा अलैहिस्सलाम को मालूम हो गया कि अब पूरा मामला इनके खिलाफ हो गया है, सब इन्हें अब तलाश कर रहे हैं, इन्हें कत्ल करने का प्रोग्राम हो रहा है, तो ये अपने शागिर्दों को लेकर छुप छुप कर जिंदगी गुजारते थे गुफों में, केव्स में, पहाड़ियों की चोटियों में, पहाड़ियों के दामन में, वादियों में से घूमा करते थे ताकि ये जो पुलिस घूम रही है, इन्हें ढूंढ रही है, इनसे बच जाएं। लेकिन पुलिस और ये जो रोमन्स थे मुसलसल इनके पीछे पड़े हुए थे। और बाज़ रिवायतों के ताल्लुक से ये आता है कि उनके जो 12 हवारीन थे उसमें से एक आदमी ने क्या किया, इसने ईसा अलैहिस्सलाम को फंसाने की कोशिश की, उसे दुनिया के लालच ने अंधा कर दिया और वो जाकर रोमियों से बता देता है कि ईसा अलैहिस्सलाम फुलान जगह हैं, तुम जाओगे तुम पकड़ सकते हो। तो ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से आता है कि उन्हें मालूम हो गया था कि कौन आदमी था जिसने इस काम किया था। और जब रूमी पकड़ने आए तो अल्लाह ने यह किया कि वो जो चोर था जिसने बता कर दिया था, है ना, उसके चेहरे को ईसा अलैहिस्सलाम का चेहरा जैसा बना दिया और ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अपने ऊपर उठा लिया। अब वो जो था उसे उन्होंने अरेस्ट किया, हो सकता है कि उसे उन्होंने क्रूसीफाई किया हो, वल्लाहु अलम। ये जो क्रूसीफाई करते हैं ये रोमियों का तरीका है, ये चोरों को, उचक्कों को, डाकुओं को इस तरीके से क्रूसीफाई करते हैं। तो ये लेकर गए, लेकर जाकर उस जालिम को इन्होंने क्रूसीफाई कर दिया। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह कहता है बर्रफ़ानाहु इलैही, अल्लाह ने अपने पास उसे उठा लिया था, बर्रफ़ानाहु इलैना, हमने अपने पास उन्हें उठा लिया था। वमा कतलुहु वमा सलबहु वलकिन शुब्बिह लहुम, अल्लाह कहता है कि ना उन्होंने कत्ल किया, ना उन्होंने उन्हें सलीब पर चढ़ाया, बल्कि उन्हें मुगालता हो गया है, कन्फ्यूशन में है वो, उन्हें मालूम नहीं कि क्या हुआ। तो अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को ऊपर उठा लिया, इन्होंने किसी और को ईसा अलैहिस्सलाम समझ के उन्होंने सलीब पर चढ़ा दिया। यही हकीकत है अजीज दोस्तों। अब ईसा अलैहिस्सलाम ऊपर गए तो पहले आसमान में ईसा अलैहिस्सलाम आज भी मौजूद हैं और वो ज़मीन में आएंगे और आने के बाद फिर इस ज़मीन में उनकी हुकूमत होगी और उसके बाद इस ज़मीन में वफात पाएंगे। ये इंशाल्लाह क़यामत के करीब होने वाला है और जब हम क़यामत में गुफ्तगू करेंगे यौमुल आखिरा में, उस वक्त उसकी निशानियाँ बयान करेंगे, छोटी निशानियाँ, बड़ी निशानियाँ, तो उसमें हम ईसा अलैहिस्सलाम के दोबारा आने की तफसीली गुफ्तगू करेंगे बिज़्निल्लाह। तो जब ईसा अलैहिस्सलाम ऊपर उठा लिए गए तो उसके बाद हुआ क्या, इन्होंने समझा कि हमने ईसा को कत्ल कर दिया। अब अल्लाह का अज़ाब इन पर आया क्योंकि इन्होंने ज़करिया को कत्ल किया, यहया कत्ल किया, ईसा अलैहिस्सलाम को भी कत्ल कर दिए थे इन्होंने, तकरीबन इन्होंने वो काम कर दिया था। तो उसके बाद अल्लाह की तरफ से इतना ख़तरनाक अज़ाब आया, कहा जाता है कि अल्लाह ने बुख्ता नसर इन पर मुसल्लत कर दिया था, जिसे वो जो नैबुट कैसगर कहते हैं, ये आया था बाबिल से और ये आकर इसने जितने भी यहूदी, जितने भी बनी इसराइल के फलस्तीन में बस रहे थे, सबको इसने गुलाम बनाया और बैतुल मक़दिस को इसने नेस्त नाबूद किया, उसकी ईंट से ईंट बजा दी, कोई ईंट पर एक ईंट को नहीं छोड़ा उसने, बिल्कुल ठप कर दिया और उसके बाद सबको गुलाम बनाकर अपने पास लेकर चला गया। और उसके बाद वहां रहे, एक मुद्दत तक वहां रहे, गुलाम बनकर रहे, जिल्लत बनकर रहे और खूब जलील होते रहे, 150 साल तक जलील होते रहे। और उसके बाद फिर वहां से एक बादशाह आता है जो इन्हें वापस लाकर फिर इन्हें बसाता है फलस्तीन में, और फिर फलस्तीन बसते हैं और फिर फलस्तीन में रहते हैं, थोड़ी बहुत तरक्की मिलती है। इनके दरमियान एक बादशाह आता है, यहूदी बादशाह जिसका नाम था हेरोड, काफ़ी मशहूर है,
हेरोइड का वापस फलस्तीन में आना अपने साथ लोगों को लेकर, ये इनकी तारीख का बहुत ही अहम हिस्सा है। और ये जब दाखिल हुआ तो इसने मुख्तलिफ किस्म के चिरागों के साथ ये बस्ती में दाखिल हुआ था। ये चिराग आज भी अपने पास रखते हैं, बाबरकत समझते हैं, उनकी इबादत गाहों में रखते हैं। ये उन्हें हेरोइड की याद ताज़ा करती है। तो उसके बाद फिर कहा जाता है कि टिग्रस नामी एक दूसरा एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त बादशाह है जिसने फिर इन्हें नेस्तनाबूद कर दिया। तो दो दो मरतबा इन्हें बर्बाद अल्लाह ने किया, ऐसे तो कई मरतबा हुए लेकिन दो मरतबा घनावने अंदाज से खून रेज मार के लड़ाई होने के बाद इन्हें जलील करके अल्लाह ने इन्हें बैतुल मक़दिस से निकाल दिया था। आखिरी मरतबा जलील करके अल्लाह ने निकाला तो ये जमीन में तितर बितर हो गए थे। और जब भी इन्हें इज्जत मिली, याद रख लीजिए, मुसलमानों के हाथ में मिली, जब भी मुसलमानों के मातहत रहते हैं तो ये बड़े अमन व अमान से रहते हैं, बड़े चैन व सुकून से रहते हैं। और जब भी ये ईसाइयों के मातहत चले जाएं, ईसाइयां इन्हें खूब पीसते हैं, ईसाई इन्हें खूब कूटते हैं और खूब मारते हैं। हिटलर कौन था? कैथोलिक था वो, ऑस्ट्रिया का रहने वाला कैथोलिक था वो, उसने जो है खूब मारा इन्हें, एक नहीं दो ने सब मारते हैं। तो जब भी मुसलमान के मातहत आते, मुसलमान इन्हें काफ़ी इज्जत से इनके साथ सलूक करते हैं। और जब मुसलमानों के साथ ये फलस्तीन में थे तो बड़े अमन अमान से थे। याद रख लीजिए अजीज दोस्तों, ये जो तुर्की खलीफा हुआ करते थे उनमें से बाज खलीफा ने इनके लिए स्लोवाकिया नामी ये कंट्री है आज भी यूरोप के अंदर, उस पूरी कंट्री को इनके लिए क्या कर दिया था, वक्फ कर दिया था, पूरी यहूदियों के लिए बना दिया था। वहाँ पर इनके लिए यूनिवर्सिटीज बनाए गए, मदरसे बनाए गए और कहा गया कि तुम इधर आराम से रहो। याद रख लीजिए इन्हीं यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाला बेन गोरियन है। वो बेन गोरियन कौन है? बेन गोरियन याद रख लीजिए यहूदियों का एक बहुत बड़ा लीडर है जिसने यहूदियों को दोबारा ताकत देने की मुकम्मल कोशिश की, आज भी उसकी बहुत इज्जत करते हैं। ये बेन गोरियन कौन है? उन मुसलमानों की नज़र में वो गद्दार था, उसने पीठ से छुरी खोपी थी मुसलमानों के, लेकिन वो अपने कौम के लिए वफादार था। तो ये बेन गोरियन कौन है दोस्तों? यही यूनिवर्सिटीज पढ़ा हुआ है। तो मुसलमानों ने इनके लिए तालीम का इंतज़ाम किया, तरक्की का इंतज़ाम किया, यूरोप में मुसलमानों ने इनको बसाया। जब खिलाफत उस्मानिया थी तो ये बड़े चैन सुकून से यूरोप में रहा करते थे, ये तारीख हमको बताती है अजीज दोस्त, है ना। इनके लिए खुली छुट्टी, जब चाहे फलस्तीन में आए, जब चाहे जाएं अपने वो अपने जो ये है वॉल ऑफ क्राई है, जाएं वहाँ पर रोएं, जो भी करना चाहते करें, इनके लिए इजाज़त थी। एक दीवार है वहाँ जाते हैं, ये अपने सिर पैर हिलाते हैं और उसके बाद वहाँ पर वो इबादतें करते हैं, आज भी है। और उसके बाद अपनी गलतियों को लिख के लिफाफों को लपेट कर जो ईंटों के दरमियान जो गैप होता है उसमें ठोंस देते हैं। उनका अकीदा है कि इस तरीके से उनके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और वो ये समझते हैं कि ये जो दीवार का हिस्सा है ये असल में सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो हैकल बनाया था उसका यही हिस्सा बाकी रह गया और बाकी हिस्सों को मुसलमानों ने ढाकर मस्जिद बन ली। हकीकत यह है कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ दीवार नहीं है, ये दीवार सुलेमान का बनाया हुआ है, लेकिन वो नबी नहीं बल्कि उस्मानी खलीफा थे जिसे सुलेमान अल कानूनी कहा जाता है। सुलेमान अल कानूनी बहुत बड़े खलीफा थे उस्मानी, बहुत बड़े खलीफा, बहुत बड़ा काम इन्होंने किया और सारी दुनिया में इस्लाम का जो डंका बजाया, बहुत बड़ी मजबूत इनकी हुकूमत थी। सुलेमान अल कानूनी ये सलीम अव्वल के लड़के थे। सलीम अल अव्वल कौन है? ये सबसे पहला खलीफा जिन्हें खलीफा का स्टेटस दिया गया, वरना इससे पहले उस्मानी सिर्फ सुल्तान हुआ करते थे, बादशाह हुआ करते थे। तो सुलेमान अव्वल वो हैं जिन्हें बाकायदा खलीफा का स्टेटस दिया और दुनिया के पूरे उलमा ने इतफाक किया, जितने भी उलमा थे सब ने इतफाकन इन्हें खलीफा माना था। ये थे सलीम अव्वल और उनके लड़के जो सुलेमान अल कानूनी थे, ये ज़बरदस्त मजबूत थे, बहुत मजबूत खलीफा हुआ करते थे। तो इन्होंने बैतुल मक़दिस को बनाया था और वो जब बनाए थे तो वो दीवार का हिस्सा ही जो आज अपने पास ये रख कर ये कहते हैं कि सुलेमान ने, सुलेमान अलैहिस्सलाम का नहीं है बल्कि सुलेमान अल कानूनी का बनाया हुआ है, यही हकीकत है। तो जो भी आप बैतुल मक़दिस जो भी फ़लस्तीन में आप देखते हैं, तरक्यात ये खिलाफत उस्मानिया में हुई और बाद में जब एक कमज़ोर पड़ गई तो ब्रिटिश घुस आए फ़लस्तीन में और उन्होंने अपना काम दिखाया। बहरहाल अजीज़ दोस्तों, इस तरीके से बनी इसराइल को तितर बितर कर दिया गया, उनकी एक मुस्तकिल तारीख है। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा एक ज़माने पोलैंड में हुआ करते थे और उसके बाद स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, हाँ जर्मनी तो इनके लिए अड्डा है, और उसके बाद जब अमेरिका बना और पूरे के पूरे अमेरिका में चले गए और वहाँ पर इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, इन्होंने अपनी एक मुस्तकिल है ना एक पहचान सारी दुनिया में बाकी रखी, अगरचे कि बहुत ही कम ही क्यों ना हो, गिनती के चंद हैं, मुट्ठी भर लोग हैं, लेकिन इतना अपने अंदर पावर रखते हैं कि ये सारी दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं इनके हिसाब से।
बहरहाल अजीज दोस्तों, इस यहाँ से ईसा अलैहिस्सलाम का मामला ख़त्म होता है, और मैंने आपको शुरू ही में बता दिया कि ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो लंबा फासला है, ये फासला क्यों था, और ईसा अलैहिस्सलाम के हवारीन उन्होंने ज़मीन में फैल फैल के इस्लाम के पैगाम को सुनाया, लोगों को मुसलमान बनाया, तो 570 साल ये बिल्कुल खाली नहीं थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान के जो 570 साल का जो फासला है, जो मुद्दत है, ये बिल्कुल खाली नहीं रहा, बल्कि इसमें बहुत ही दीन का काम होता रहा। जब बिल्कुल मुवाहिदीन को, तौहीद परस्तों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया, तो उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत हुई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में पैदा हुए, है ना, और मक्के में रहे, और 40 साल तक इन्होंने अपनी सदाकत सच्चाई का सबूत दिया, और अपनी कौम से इन्होंने टाइटल ले लिया, कौम वाले इन्हें कहते थे अस्सादिकुल अमीन, इस मर्तबे को पहुंच गए थे, और इनकी सोशल सर्विस, गरीबों की मदद, मिस्कीनों की मदद, मुसाफिरीन की मदद, सबके दरमियान मशहूर थी। इंतहाई नेक बेहतरीन अखलाक वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। जब इनकी उम्र 40 साल की हुई, अल्लाह ने इन्हें चुना और अल्लाह ने इन्हें रसूल बनाया, तो कुरान की पहली आयत नाजिल हुई, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, जब आप सल्लम गारे हिरा में हुआ करते थे, और गारे हिरा में आप सल्लम आखिरी ज़माने, नबी बनने से पहले 4-5 साल तक, 35 साल के बाद, अपनी एज 35 के बाद आप सल्लम इसी गारे हिरा में चले जाया करते थे। ये बहुत ही ऊंचा एक पहाड़ है, जबल नूर कहा जाता है, आज भी पहाड़ है, उसके ऊपर ये गार है, इतना ऊपर है, अल्लाह अकबर, वहाँ पर आप सल्लम चले जाते थे, और ये इस जगह को आप सल्लम ने इसलिए चुना क्योंकि यहाँ से काबा नज़र आता है, और वहाँ पर जाते आप सल्लम, वहाँ से काबे पर नज़र रखते, और उस गार में बैठ कर आप सल्लम करते क्या थे, हदीस में आता है कान यतहन्नस, मुफसरीन ने कहा, शारहीन हदीस ने कहा कि माना कान यतअब्बद, इबादत क्या करते थे, इबादत उनकी क्या थी, अतफक्कुर वल एतबार, गौर व खौज करना, ये दुनिया क्या है, ये क्या हो रहा है, ये क्या कुछ हो रहा है, ये जुल्म किस लिए, ये परेशानियाँ किस लिए, ये लड़ाई झगड़े किस लिए, ये बुतपरस्ती कौन है, किसने बनाया इस दुनिया को, ये दीन इब्राहिमी क्या है, जिसके बारे में हम सुनते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ताल्लुक से बहुत सारी उलझने थी, है ना। ये वो मज़ा है अजीज़ दोस्तों, जो हक जानने के लिए बाज पाक नफूस को लाहक हो जाता है, एक ऐसे जो है जस्तजू, हक जानने के लिए जस्तजू, मेहनत करना, हक जानना, तो वैसी चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाहक हो गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 साल तक इसी में मसरूफ रहे, घर आते सिर्फ सत्तू का आटा तैयार कर लेते और फिर चले जाते हैं, उसी में वक्त बिताते थे, और जब 5 साल हो गए, 40 साल हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अचानक गारे हिरा में जिब्राइल नज़र आए, और जब जिब्रील आए तो उन्होंने कहा कि इकरा पढ़ो, नबी सल्लम ने कहा कि मैं अभी कारे में पढ़ना नहीं जानता, तो जिब्रील ने दबोचा, 3-3 मरतबा हुआ है, उसके बाद आप सल्लम को कहा गया कि पढ़ो इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, ये जो 5 आयतें थी पढ़ाई गई, और उसके बाद आप सल्लम की हालत बहुत ही बुरी हो गई थी, और अपने घर जाते हैं, और आप सल्लम कहते हैं कि उस वक्त उन्हें बिल्कुल मौत नज़र आ रही थी, और फिर 6 महीने के लिए वही रुक जाती है, और फिर वही का सिलसिला शुरू होता है, या अय्युहल मुद्दसिर से कुम फअंज़िर रब्बक फकब्बिर व थियाबक फतहिर व रुज्ज फहजुर, ये आयत नाजिल होती है, तो उस आयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाए गए थे, और इस आयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बना दिए गए, जैसे मुर्रखीन कहते हैं, मुफस्सिरीन कहते हैं, तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 13 साल की ज़िंदगी मक्के में, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असहाब का मामला, कैसे वो असहाब बने, कौन कौन लोग मुसलमान हुए, और कैसे दावत के मरहले तय हुए, शुरू के 3 साल खुफिया दावत के, छुप छुप के दावत क्या करते थे, और जैसे ही 3 साल हुए, अल्लाह ने कहा फसदअ बिमा तुमर व अरिद अनिल जाहिलीन, चलो अब ओपन डिक्लेयर करो, आप ओपन दावत का काम करो, अब किसी से डरना नहीं है, तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान में कूद पड़े, और सफा की पहाड़ी में गए, डंके की चोट में ऐलान किया कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरक नहीं, तो सुभान अल्लाह, एक आदमी थे जिन्होंने काम शुरू किया था, एक ही आदमी, और सिर्फ चंद सालों में, 20 सालों में हम देखते हैं कि पूरा अरब बदल जाता है। ये याद रख लीजिए अजीज दोस्तों, सारी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुआ है। कभी भी किसी भी इंसान को इतनी आजमाइश के साथ इतनी कामयाबी नबी नसीब नहीं हुई, आजमाइश में डाले गए, और कई ऐसे नबी आए जिन पर किसी ने एक ने भी ईमान कबूल नहीं किया, उनका चले गए, लेकिन अल्लाह के यहाँ कामयाब है वो, उन्होंने अपना होमवर्क कर दिया, अब कामयाबी ये अल्लाह के हाथ है। ऐसे कई नबी आएंगे क़यामत के दिन, वो आएंगे उनके पीछे कोई नहीं होगा, कोई आएंगे उनके पीछे 2 होंगे, कोई आएंगे उनके पीछे 4, कोई आएंगे उनके पीछे 100 होंगे, कोई आएंगे उनके पीछे बहुत बड़ी उम्मत होगी जैसे मूसा अलैहिस्सलाम, और उनसे बड़ी उम्मत होगी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। क़यामत के दिन जन्नतियों के 120 सफ होंगे, उसमें 80 सफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मतियों के होंगे, और बाकी 40 दूसरों में बांट दी जाएगी। तो इस अंदाज से जिस दोस्तों
उम्मतें आएंगी क़यामत के दिन, है ना। लेकिन दुनिया में इतनी कम मुद्दत में इतनी बड़ी कामयाबी, याद रख लीजिए ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही है, और इसके बाद शायद किसी और को नसीब ना हो। ये आप सल्लम के लिए ख़ास था, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की तासीर थी, और ये कुरान का जोर था जिसने सारे अरब को बदला दिया। तो 13 साल मक्के में गुजारते हैं, दावत का काम करते हैं, और मक्के वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल देते हैं, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना चले जाते हैं, और मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इस्लामी रियासत कायम करते हैं, और 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर रहते हैं, और ढेर सारे अहकामात और ढेर सारे तालीमात, हर चीज़ की तालीम जी जिसे इंसान की ज़रूरत है। हुज़ैफ़ा बिन यमान कहते हैं कि उनकी मुलाकात यहूदी से हुई, और हुज़ैफ़ा ने कहा कि हमारे रसूल ने हर चीज़ की हमें तालीम दी, यहाँ तक कि परिंदा अगर पर मारे उसके पर मारने में हमारे लिए कुछ फ़ायदा है, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हमें बता दिया कि उसमें हमारे लिए क्या रखा है। तो यहूदी मजाक से कहता है, अच्छा खरा के ताल्लुक से क्या कहोगे, यानी कज़ाए हाजत के ताल्लुक से क्या कहोगे। तो कहा कि हत्तल खरा, कज़ाए हाजत के ताल्लुक से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है ना, कैसे कज़ाए हाजत करें, कैसे अपने आप को साफ करें, है ना, कैसे अपने आप को तहारत हासिल करें, पूरी तालीम, मुकम्मल तालीम। और उसके बाद बहुत बड़ी खूबी है कि पूरी तालीम आज भी हमारे दरमियान मौजूद है। अजीज दोस्तों, बहुत बड़ी निशानी है कि ये रसूल, ये नबी, ये तालीमात, ये पूरी अल्लाह की तरफ से है। अगर ये अल्लाह की तरफ से नहीं होते तो कब का गुम हो जाते। अल्लाह ने इसे बका रखी है, तो आज भी ये चीज़ मौजूद है, और ता क़यामत तक ये चीज़ बाकी रहेगी। तो हम मुसलमान कितने हम खुश नसीब हैं, कितने हम खुश नसीब हैं, कितने हम ब्लस्ड हैं कि हमारे लिए आखिरी नबी चुने गए। हम आखिरी नबी की उम्मत है, अल्लाह अकबर, हम आखिरी नबी की उम्मत है। मैं ऐसी उम्मत में है जिनके उलमा का मरतबा बनी इसराइल के अनबिया का है। बनी इसराइल के अनबिया का जो मरतबा था, वो मरतबा होता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के उलमा का, अल्लाह अकबर। तो ऐसी उम्मत जिसे मूसा अलैहिस्सलाम देखकर अश-अश करेंगे, तो ऐसी मुबारक उम्मत में अल्लाह ने हमको रखा है। हम बहुत ही मुबारक और बहुत ही खुश बख्त हैं कि अल्लाह ने हमें ऐसा मौका दिया है। लेकिन हम अफसोस, हम सुनते हैं बातें लेकिन एहसास हम पर बहुत कम होता है। अजीज़ दोस्तों, याद रख लीजिए, हमको एहसास दिल में लाना ही लाना है। ये एहसास कब जिंदा होगा, जब आप ऐसी बातें सुनेंगे, दीन की बातें जानेंगे और पहचानेंगे कि हकीकत क्या है, तब जाके आपके दिल में एहसास पैदा होगा। जब आपके दिल में एहसास पैदा होगा तो होगा क्या, आप खामोश नहीं बैठेंगे, आपके अंदर एक बेकरारी पैदा होगी, और आप कहेंगे कि ये हक की बात मैं दूसरों को पहुंचाऊं, ये जो दीन मैं जानता हूं, ये जो दीन की बातें, ये मुबारक बातें, ये जो हक की बातें, ये मैं अपने अंदर क्यों रख लूं, क्यों दूसरों तक नहीं पहुंचाऊं। और जब आपके अंदर एहसास पैदा हो जाता है, याद रख लीजिए, आप अल्लाह की शरीयत के खिलाफ कोई भी चीज़ हो, आप देखकर खामोश रह नहीं सकते, आप उसके अंदर तब्दीली लाने के लिए बेताब हो जाएंगे। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगयिर बियदिहि फइन लम यस्ततिअ फबिलिसानिहि फइन लम यस्ततिअ फबिकल्बिहि वذلک अज़अफुल ईमान। तुम में से अगर कोई आदमी बुराई देखे तो उठें और उसे बदलने की कोशिश करें, ताकत हो तो हाथों से, ताकत ना हो तो कम अज़ कम दिल से, अगर दिल से भी ना हो तो कम अज़ कम ज़बान से, अगर ज़बान से भी ना हो तो कम अज़ कम दिल से। तो हाथ, ज़बान, दिल, ये 3 मरहले हैं बुराई को रोकने के। ये किन के लिए, जो मोमिनीन हैं, जिनके अंदर एहसास है कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की पैरवी कर रहे हैं। ये कुरान, ये बहुत बड़ा ख़जाना हमारे पास मौजूद है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की शख्सियत हमारे पास मौजूद है। इन दोनों की इत्तबा करेंगे तो हम जन्नत हासिल कर लेंगे, और दुनिया की ज़िंदगी हमको छोड़ना है। यहाँ पर हमें रखा गया है जन्नत को संवारने के लिए। क्या हम तैयारी कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, और क्या करना चाहिए, और क्या कर रहे हैं। अज़ीज़ दोस्तों, हर आदमी एहसास आने के बाद ये सवाल करता है, कैसे हम देखकर खामोश रह जाएं कि शिर्क हो रहा है और हमें, हमारे गालों में जून तक रेंगती नहीं, बिदात का दौर दौरा है और हम खामोश रह जाएं, बेहयाई नंगा नाच नाच रही है और अपने जबानों को हम ठप रखें। ये ईमान का शेवा नहीं है अजीज दोस्तों, ईमान वाले नहीं है, ईमान वाले मुकाबला करते हैं। हार मानने वाले बुजदिल मोमिन हो नहीं सकते, याद रख लीजिए, मोमिन गुनहगार हो सकता है लेकिन बुजदिल हो नहीं सकता। मोमिन डरता नहीं है बातिल से, बातिल का मुकाबला करता है। तो अजीज दोस्तों, आज हम ये बातिल के मुकाबले के लिए खड़े हुए हैं। बातिल का मुकाबला, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। हम बातिल के पास अपने आप को सरेंडर नहीं कर सकते। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का झंडा हमें इसकी इजाज़त नहीं देता। हम इन बातिल चीज़ों का मुकाबला कर ही रहेंगे। ये जो आप कोर्स देखते हैं, ये जो भी इंतजाम देखते हैं, ये हम मुकाबले का एक, समझिए कि एक पहलू है।
तो इसलिए हम चाहते हैं कि मुकाबला हमेशा बाकी रहे, ये काम हमेशा बाकी रहे। और हम तमाम हजरात को हम दावत देते हैं जो भी इधर ऑनलाइन में ऑफलाइन में तमाम के तमाम आप हमसे जुड़ें और इस कार्य खैर में साथ दें। इंशाल्लाह कार्य खैर दूसरों तक पहुँचे, दूसरों तक की बात पहुँचे, जिसके ज़रिए से दीन का बोलबाला हो। तो मैं समझता हूँ कि आज की गुफ्तगू हमारी यहाँ पर ख़त्म होती है। इंशाल्लाह हम कल की मजलिस में यौमुल क़ियामत पर गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। हज़ा बिल्लाही तौफ़ीक़ सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।